ओके, शैल वी स्टार्ट? यस मैम। यस मैम। ओके, अंडरस्टूड? दीज ऑल द सिचुएशंस वेयर वी हैव टू प्रॉपर वी रिक्वायर द प्रॉपर इंटरोगेशंस। करला एक का? यस मैम। यस मैम। इन्फॉर्मेशन फ्रॉम द पेशेंट एंड ऑन द बेसिस ऑफ दैट वी हैव टू गिव द प्रॉम्प्ट ट्रीटमेंट बट इन बोथ द सिचुएशंस We should be more calm, we should have more patience आणि आपल्याला आपली पूर्ण स्किल लावून त्यांच्याकडनं ती माहिती घ्यायची. Now the aphorism number 95. Who will read? Ma'am, may I? झालं ना तुझं आता? हो. प्रियंका आल्हाट? शिवानी? यस मैम। रीड? यस मैम। यस मैम। आर यू एबल टू सी द स्क्रीन? यस मैम। यस मैम। इन एफ हेलो मैम। रीड? Who is reading? Shivani or Priyanka? Ma'am, me read karte. Priyanka. Okay, read. In chronic diseases, the investigation of the sign of disease above mentioned and all others must be pursued as carefully and circumstantially as possible and the most minute peculiarities must be attained to partly because in this disease they are the most characteristic and least resemble those of acute diseases and if a cure is to be effected they can't be too accurately noted partly because of the patient becoming so used to their long suffering that they pay little or no heed to the lesser accessory symptoms which are often very pregnant with meaning that is characteristic often very useful in determining the choice of the remedy and regard then almost as necessary part of their condition almost a health the heal feeling of which they have well nigh forgotten in something 15 or 20 years of suffering and they can scarcely bring themselves to believe that these accessory symptoms these greater or lesser deviations from the healthy state can have any connection with their principal malady. Okay, thank you Priyanka. So in the chronic disease that is again it is related to the above aphorisms the investigations of signs of disease above mentioned so how to investigate and where to investigate so that they have we have discussed just now ki okay? If the situation is like this we have to handle it properly so regarding or by taking the reference of the above examples we must pursue as carefully and circumstantially as possible just I have told you if we have to be more prompt we have to be more calm and quiet and we have to ask it properly we depending upon the circumstances because these above circumstances they are very delicate the patient is very disturbed in that all the conditions it may related to the female or it may related to the male regarding the domestic affairs or the business affairs so we have to be more cautious ek second
the most minute peculiarities must be attained. So again, the same thing. We have to ask properly ki why you are feeling neglected, what is the cause behind it, then how you are behaving in that situation, why you are not taking it up positively, why you are always thinking like this. So we have to concentrate on each and every minute peculiarity so that we will know the cause or we will know the root of that particular symptom or the disease. Partly because in these diseases, they are the most characteristics. Because the behavior or the thinking, they are most characteristic. Us par se aap medicine dhoond sakte ho. And least resemble those of the acute disease. Wo aapko acute bhale hi upar upar se dikhte hai. But they are having the cause which is chronic in nature. उसको सडनली ल्यूकोरिया हेवी नहीं हो रहा है, उसको सडनली प्रोलॉन्ग मेंसेस नहीं हो रहे हैं, सडनली दैट मेल इज नॉट बिहेविंग नेगेटिवली, द सम इम्पैक्ट इज देयर. सो दैट माइन्यूट थिंग वी हैव टू आस्क द पेशेंट कि इसके पहले क्या हुआ था. ये एक रात में तो ये सब कुछ नहीं होता है. इफ अ क्यूर इज टू बी अफेक्टेड दे कैनॉट टू एक्यूरेटली नोटेड. अगर आपने एक्यूरेटली नहीं नोट किया सो क्यूर विल नॉट बी पॉसिबल. एक ही मंथ में उसके मेंसेस डिले हो गए, दूसरे मंथ में वो शॉर्ट टाइम में आ गए, तीसरे मंथ में शी इज हैविंग द सम बैड थिंग अबाउट द ल्यूकोरिया. सो दिस इज नॉट हैपनिंग इन द फॉर्म ऑफ एक्यूट स्टेज. उसके पहले कुछ तो भी निग्लेक्शन हुआ है, समथिंग इज हैपनिंग एंड बिकॉज ऑफ दैट लेडी इज नाउ हैविंग दिस कंप्लेंट. पार्टली ये एक रीजन हो सकता है. और दूसरा रीजन क्या है, द पेशेंट बिकेम यूज टू. ये तो बहुत ही ज़्यादा आपको दिखने के लिए मिलेगा कि द पेशेंट इज यूज टू फ्रॉम दिस लॉन्ग सफरिंग्स. दे विल नॉट पे अटेंशन और दे विल पे वेरी लिटिल अटेंशन एंड दे कंसिडर इट एज अ एसेसरी सिम्टम्स. फॉर एग्जाम्पल कि दैट पेशेंट इज गोइंग फॉर द मोशन 3 to 4 टाइम्स अ डे. सो दिस इज नॉट द नॉर्मल थिंग. सो 4 टाइम्स अ डे अगर वो मोशन के लिए जा रहा है या फिर वो 10-12 बार यूरिनेशन के लिए जा रहा है, दो ही इज टेकिंग द लेस अमाउंट ऑफ वाटर एंड द मोशन इज ऑल्सो अगेन मच मोर 4 to 5 टाइम्स. सो दिस इज नॉट अ नॉर्मल थिंग. 1 or 2 टाइम्स अ डे इट्स ओके, बट इफ दैट पर्सन इज हैविंग द एब्डोमिनल पेन, इफ दैट पर्सन इज हैविंग द पेन इन द लेग्स ड्यूरिंग द नाइट, एवरी डे दैट पर्सन इज हैविंग द काफ मसल पेन और दैट पर्सन इज हैविंग द पेन इन द फिंगर्स और द हैंड्स, ये सब कुछ जो है, तो ये पर्सन क्या फील करता है कि ये तो सबके साथ ही होता है, ये तो मुझे बहुत सालों से है. क्या आपको पेशेंट ये ऐसे सिम्टम्स आपको कहाँ मिलेंगे, जनरली इन द ओल्डर एज में कि आफ्टर 50 और या आफ्टर 55 के बाद वो कंसिडर कर लेते हैं कि बिकॉज ऑफ द एज इंक्रीज हो रहा है तो ये सिम्टम्स आएंगे. तो बहुत सालों से, बहुत महीनों से ये लॉन्ग सफरिंग रहता है, दे पे लिटिल अटेंशन और वो बोलेंगे हाँ ये तो चलते ही रहता है, इसका कुछ नहीं है, दीज आर द एसेसरी सिम्टम्स, द सिम्टम्स आर नॉट इम्पॉर्टेंट, ये तो मुझे बहुत सालों से है, ये तो आई एम गोइंग टू द मोशन फॉर 4 to 5 टाइम्स, ये तो बहुत बहुत पहले से मैं ऐसा कर रहा हूँ. बट वट इज द कॉज बिहाइंड दैट, कि एबडोमिनल डिस्टर्बेंस है या हाथ पैर दुख रहे, यानी थायरॉयड प्रॉब्लम हो सकता है, यूरिनेशन बार बार जा रहा है तो शी में हैव और ही में हैव सम डायबिटीज मलाइटस. सो ये छोटी छोटी चीज़ें हमको कंसिडर करनी है विच आर वेरी प्रेगनेंट. प्रेगनेंट मीन्स विच आर वेरी इंपॉर्टेंट, विच आर वेरी कैरेक्टरिस्टिक, ऑफन वेरी यूजफुल इन डिटरमाइन द चॉइस ऑफ रेमेडी. सो ये हमको डायग्नोसिस के लिए, डायग्नोसिस ऑफ मेडिसिन के लिए और प्रोग्नोसिस के लिए ये छोटी छोटी चीज़ें इंपॉर्टेंट हैं. सो दे आर द टू थिंग्स ये हो सकती है ड्यूरिंग द इन्वेस्टिगेशन यू विल गेट. फर्स्ट पेशेंट उसको इम्पोर्टेंस नहीं दे रहा है क्योंकि वो बहुत सालों से है, बिकॉज ऑफ लैक ऑफ नॉलेज वो कंसिडर कर लेता है कि ये तो फिजियोलॉजिकल है बट इट इज़ अ पैथोलॉजिकल, इट इज़ हेल्पफुल टू फाइंड आउट द रेमेडी. और दूसरा उन्होंने रीज़न क्या बोला है कि द पेशेंट की जो माइन्यूट पिकुलैरिटीज हमको लेनी है, क्यों, बिकॉज पार्टली बिकॉज दीज डिजीजेज आर मोर कैरेक्टरिस्टिक. छोटी सी छोटी चीज़ भी हमको मेडिसिन सिलेक्शन करने में हेल्प करेगी एंड हेंस वी हैव टू आस्क द पेशेंट. यानी एक हो गया मेडिसिन सिलेक्शन करने में कि बिकॉज दिस इज नॉट द एक्यूट वन, इसका बहुत पहले से इम्पैक्ट है पेशेंट पर, एक ये रीज़न है.
और जिसमें हम मेडिसिन अच्छे से सिलेक्ट कर सकते हैं. एंड सेकेंड वन इज दैट द पेशेंट कंसिडर इट एज अ लेस एसेसरी सिम्टम्स. ये कैरेक्टरिस्टिक नहीं है उनके हिसाब से, बट इन दोनों कंडीशन में कि जहाँ पे पेशेंट इम्पोर्टेंस नहीं दे रहा है और दूसरे इसमें इसका इम्पैक्ट बहुत पहले से है, दोनों सिचुएशन में वी हैव टू आस्क द माइन्यूट पिक्युलैरिटीज बिकॉज दे विल हेल्प यू टू फाइंड आउट द मेडिसिन. So whenever you are doing the investigation for the chronic disease, above reason के है या दूसरा कोई भी reason है, तो आपको each and every peculiarity patient को पूछनी है. You have to take the consideration of all the symptoms. Though they are less accessory in the point of view of patient. Second, though they are resemble as a acute, but the cause is chronic. ये दोनों कंडीशंस हमको अच्छे से कंसिडर करनी है बिकॉज दे आर हेल्पफुल फॉर द सिलेक्शन ऑफ रेमेडी. द रिगार्ड एज अ नेसेसरी पार्ट ऑफ देयर कंडीशन. पहले एकदम सडनली कोई भी कंडीशन नहीं आती है, कुछ तो भी उसका रूट रहता है. इन ऑल द कंडीशंस वी शुड नॉट निग्लेक्ट एनीथिंग. द रियल फीलिंग ऑफ विच वी वेल ना फॉरगेटन. इन सम टाइम्स 15 और 20 ईयर्स ऑफ सफरिंग उनको ना ये जो है जो सेकेंड कंडीशन हमने देखी है कि दे कंसिडर इट एज अ एसेसरी सिम्टम. वो बोलते हैं मुझे 15-16-20 सालों से ये है और वो उसको भूल भी जाते हैं, उसको इम्पोर्टेंस भी नहीं देते हैं. दे कैन स्कार्सली ब्रिंग देमसेल्फ टू बिलीव दैट दीज एसेसरी सिम्टम्स. तो वो खुद ही कंसिडर कर लेते हैं कि हाथ पैर दुखना या मोशन को बार बार जाना इट इज़ अ फिजियोलॉजिकल. ये तो 15-20 सालों से है, दीज आर द एसेसरी सिम्टम्स. These greater or less deviation from the healthy state, लेकिन उसके वजह से they are having some chronic condition, can have any connection with their principal malady. So these accessory symptoms, which they consider it as a less important, but they are related to the principal malady. They may related to their chronic disease. So in this aphorism, we have learned about ki. Whatever may be the condition of the patient, भले ही वो acute दिख रही है लेकिन उसका background जो है वो बहुत सालों से रहता है, उसके बारे में भी we have to get the proper information because they are characteristic. या फिर patient को less accessory समझ के आपको history में देगा भी नहीं, he forget हो जाएगा वो, या उसको accessory symptoms समझ के वो neglect करेगा. So in all, both the conditions we have to take the proper minute peculiarities so that this will helpful to find out the medicine. And the second thing is that these conditions or these symptoms may related to the principal malady. बार बार menses delay होना वो physiological समझ सकती है lady, लेकिन उसका background myzem है. बार बार हाथ पैर दुखना patient consider करेगा कि they are less important. patient may neglect it, लेकिन उसका background is again a myzem. So we have to consider these things for the selection of medicine and for relation with the principal malady. Is it clear? Yes, ma'am. Everyone? Yes, ma'am. दोन्ही पण कंडिशन समजले आहेत. जरी पेशंटनी निग्लेक्ट केलं तरी आपल्याला कन्सिडर करायचे आहेत. आणि जरी अक्यूट जरी दिसल्या पण त्याचा बॅकग्राऊंड it is a chronic one. So in both the conditions we have to consider the peculiarities. Pralaya, dhoni conditions? Ho ma'am. Achha, aphorisms clear ahe? 93, 94, 95? Ho ma'am. Any doubt, any question? Because you are having the HMM lecture now. Kai vicharaycha ahe? Kai question? कळलं नाही ते कळलं नाही असं काही आहे नाही. ऑल पार्टिसिपेंट्स प्लीज रिप्लाय. आय एम नॉट टीचिंग टू वन ऑर टू स्टुडंट्स ओनली, आय एम टीचिंग टू 20 स्टुडंट्स हियर. ऍटलीस्ट रिप्लाय तरी करा, कळलं नाही कळलं. कळलं मॅम. कळलं मॅम. So we will again continue from the aphorism 96. So you can leave the meeting and you can join HMM.
No problem in this, then you can leave. If you have a problem, you can ask. मैम उदा है नेक्स्ट डे उदा कौन टाइम आ रहे उदा गुरुवार है ना हो गुरुवार हाँ गो नहीं विचार नहीं अजून सुट्टा डिक्लेअर नहीं झाला आहे त्यामुळे आहे तर आपण घेऊच मला असं वाटतं फक्त रविवारी सुट्टी राहील आणि शनिवारी राहील माहित नाही आता काय सांगतात तर आई डोंट नो उद्या तर आहे मॅम सेम टाइम असेल ना हो मी सांगते तसं ओके मॅम तुम्हाला तुमचा टाइम टेबल मॅनेज करायचा असतो का नाही मॅम ठीक आहे तरी मी याच वेळेवर घेऊन घेते म्हणजे मग बाकीचं मला काम करायला बरं पडतं हो मॅम ठीक चालेल नाऊ यू कॅन लीव्ह अँड कॅन जॉईन द एचएमएम लेक्चर हो ओके यस मॅम तेजस्वी मॅम अटेंडन्स पोस्ट यस मॅम हो मॅम हो मॅम ओके थँक्यू बाय मॅम बाय बाय मॅम बाय बाय बाय